अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके साथ चिकन बटर पोटा रेसिपी शेयर करूंगी, जिसको खाते ही आपके मुंह से एक ही आवाज़ निकलेगी, बहुत आला। ये इतना सॉफ्ट बनेगा कि मलाई की तरह डालते ही आपके मुंह में घुल जाएगा। अगर कोई वीडियो पे नया है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे, ताकि मेरी प्यारी प्यारी वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो जी ये इंतहाई सॉफ्ट और इंतहाई मज़ेदार है। घर वाले रोज़ आपसे ना इसी चिकन पोटा की ना फरमाइश करेंगे। चले जी रेसिपीज़ की तरफ जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले ना हम इसमें चीज़ें ग्राइंड करके डालेंगे। 7 से 8 सब्ज़ मिर्च लेंगे और एक बड़े साइज़ का टमाटर लेंगे। भाई छोटी सी वीडियो होती है, उसको तो पूरी देख लिया करें, आपको पता नहीं चलता, 5 मिनट की वीडियो है। तो जी इन चीज़ों को हम अच्छी तरह ग्राइंड करेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे। जो अदरक लहसुन है ना, आप अगर वो साबुत है तो वो भी हम इसके अंदर डाल के इसको भी ग्राइंड कर लेंगे, लेकिन वो मेरा ग्राइंड हुआ पड़ा है। अच्छा, एक कढ़ाई लेंगे और ये जो पोटा है ना, इसको आप चाहें तो आप पूरा भी रख सकते हैं। इसको ना पहले ग्लव्स चढ़ा के अच्छी तरह विनेगर नमक लगा के ना थोड़ी देर के लिए रख दिया था, ताकि इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए। और इसको वॉश कर लिया और इसके ना हमने एक पोटे के ना 3 पीस किए हैं। उसके बाद जी एक बड़े साइज़ का प्याज ऐड करेंगे और जो ग्राइंड किया हुआ हमारा मिक्सचर है वो कढ़ाई में ऐड करेंगे। कैमरा थोड़ा सा पीछे नहीं रह गया, चलो मैं पास ले आती हूँ, खैर है। उसके बाद हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करने के बाद हम कैमरे को थोड़ा सा सीधा करेंगे, कैमरा पीछे रह गया। उसके बाद जी हम 2 खाने के चम्मच लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। हमारे घर में ना थोड़ी सी तीखी खाते हैं, लेकिन मैंने फिर भी थोड़ी सी कम रखी। उसके बाद जी हम 1 खाने का चम्मच नमक ऐड करेंगे हस्बे ज़रूरत। अब भी कोई ऐड कर सकता है अपने हिसाब से, थोड़ा सा अगर कमी पेशी हुई तो हम बाद में ऐड कर लेंगे। उसके बाद जी हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी। हल्दी है 1/2 टीस्पून। टेबल स्पून होता है बड़ा और टीस्पून होता है बड़ा। टेबल टीस्पून होता है छोटा और टेबल स्पून होता है बड़ा। उसके बाद जो जग है इसमें पानी डाल के हम पानी भी ऐड कर लेंगे। एक दफ़ा पहले भी मैंने बनाई थी तो ना वो भी बहुत सॉफ्ट बने थे, तो उस वक़्त तो ना मैं रख के ऊपर और हम फिर ग्रोसरी के लिए चले गए थे। तो मैंने भी आज वही हिसाब लगाया कि इसको ना हम कढ़ाई में मैं इसलिए पका रही थी कि पतीले में ना फिर पता नहीं चलता, आपको सही तरह नज़र नहीं आता। और पानी ना मुझे लग रहा है थोड़ा सा कम, हम थोड़ा सा पानी और ऐड कर लेंगे। और मैं स्टोलर पे पता नहीं क्या लगा हुआ है। आज मैं व्लॉग नहीं शेयर कर रही, आज मैं बस रेसिपी शेयर कर रही हूँ। अच्छा जी, इसको अच्छी तरह हिलाने के बाद इसको हम कवर करके मैक्सिमम आपने ना आधे घंटे के लिए इसको भूल जाना रख के। उसके बाद आधे घंटे के बाद ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। और सॉफ्ट हो चुका है उसके बाद जी हम इसमें 2 बड़े खाने के चम्मच हम ऑयल ऐड करेंगे। आप घी भी ऐड कर सकते हैं और आप घी भी ऐड कर सकते हैं और आप इसको प्रेशर में भी पका सकते हैं, ठीक है। और ऐड करने के बाद ना आप कांटा लगा के इसको आप चेक कर लें कि ये गल गया। उसके बाद जी 2 मैंने इसमें लेमन ऐड किए थे, पहले विनेगर भी लगाया था ताकि इसकी स्मेल वगैरह ख़त्म हो जाए। और 1/2 कटोरी हम इसमें दही ऐड करेंगे, 1/2 कटोरी आध पाव हम इसमें दही ऐड करेंगे। और ना हमारे मेहमान आ गए ना, उसके फिर उनके लिए मैंने ना एक लैदा व्लॉग अंदर से निकाल लिया ना। पहले मैंने सोचा था ये इकट्ठा व्लॉग ही शेयर कर दूँगी, फिर मैंने सोचा नहीं। अच्छा, उसके बाद ही हम इसमें गरम मसाला 1.5 खाने का चम्मच ऐड करेंगे, जिसमें है धनिया पाउडर भी। और जो हमारा जो स्पून है इसको हम अच्छी तरह अंदर से हिला के बाहर निकाल लेंगे, ताकि ना ये बिल्कुल साफ़ सुथरा हो जाए। तो ना इस वजह से मेरी वीडियो ना यार थोड़ी सी लेट होगी और मैं क्या करूँ, मुझे बताओ मैं क्या करूँ। उसके बाद ये मैंने उनको दही भल्ले वगैरह सब कर गई थी, तो उनका ना तो उसका छोटा सा सीन आ गया। तो फिर मैंने कहा मैं लैदा से व्लॉग शेयर करूँगी। हमारे पोटे पक गए, जब थोड़े से ठंडे हो जाएंगे तब हम इसको डिश आउट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें इतने सॉफ्ट और मुलायम, जाजन सारी, अल्लाह बरकत दे हमारे खानों में, हमारे जायकों में। आप कहेंगे कितनी बदतमीज़ है ये लड़की, कसम से। अच्छा, ये जो सारे थे ना, है ना, मैंने ना इनको अब मैं डिश आउट कर रही हूँ। अंधेरा है, रिंग लाइट में चलाना भूल गई, जिसका ना मुझे सारी ज़िंदगी अफसोस रहेगा। उसके ऊपर हम थोड़ा सा डालेंगे धनिया, हरा धनिया। डालने के बाद हम एक एक टुकड़ा कट करके इस पे लेमन रखेंगे। अच्छा, मैं ना अक्सर सोचती हूँ कि आप लोग सोचते हो कि ये ज़ाया हो जाता है, ये ज़ाया नहीं होता, ये खा लेते हैं। मैं सब्ज़ मिर्च भी खा लेती हूँ, लेमन भी खा लेती हूँ। आस्ता आस्ता गार्निश करने के बाद फिर हम जो बटर है ना, जो मेन ऑथेंटिक है बटर पोटा रेसिपी, इसको ना हम 3 चम्मच लेंगे हम बटर, जिसको कहते हैं मक्खन। इसको हम ओवन में मेल्ट करेंगे। अगर ज़ीरा है तो ज़ीरे का थोड़ा सा तड़का लगा ले, वो ऊपर इसके डाल देंगे। यार कसम से इतनी मज़े की रेसिपी है ये कि ना आप डालते ही इसको ना ये मुंह में घुल जाएगी। मैं आपको ना तोड़ के भी दिखाती हूँ, बहुत सॉफ्ट है ये। और मेरी प्यारी प्यारी वीडियोस देखने के लिए, दावत व्लॉग देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। और ये देखें, एक और तोड़ के दिखाती हूँ, ये बिल्कुल सॉफ्ट है यार। अच्छा जी, अब हम मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, और अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अपना
प्यारा सा फीडबैक शेयर कीजिएगा और फीडबैक भला क्या होता है, प्यारे प्यारे कमेंट कर दीजिएगा। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ और अब हम खा लें, मुंह में पानी आ रहा है। फ़ी अमानिल्लाहि, अस्सलाम वालेकुम।